मैं अनुराधा मिश्रा। आज मैं आपको आलू का फ्रेंच फ्राई बनाना सिखाऊंगी, वो भी इजी तरीके से। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आता है तो हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आइए हम आपको क्या क्या सामग्री लगेगा इसमें ये बताते हैं। तो फ्रेंच फ्राई बनाने के लिए मैंने ये 4 आलू धो के काट के ले लिया है। काटा नहीं है, सिर्फ छील के और धो के लिया है। और हम इसके लिए नमक लिए हैं, मिर्ची पाउडर 1 छोटी चम्मच, और जीरा और हल्दी 1 छोटी चम्मच, और लहसुन का पेस्ट 1 छोटी चम्मच, 1 से 1.5 चम्मच ली हूँ मैं। और ये रिफाइंड तेल। अब हम इसे आलू को काटेंगे, ठीक है। आलू को हम बस ऐसे चौकोर चौकोर तरीके में थोड़े मोटे मोटे आकार में काटेंगे, ठीक है। अब हम इसे देखिए इस तरीके से लंबे आकार में ही काटेंगे। इससे देखिए इस तरीके से हम काटेंगे, ऐसे ही लंबे लंबे आकार में हम काट लेंगे सारे आलू को। देखिए हमारा ये इस तरीके से, देखिए कटे हुए आलू को इस तरीके से काटना है। सारे आलूओं को एकदम बिल्कुल बराबर तरीके से और ऐसे थोड़े मोटे मोटे आकार में काटना है। बिल्कुल पतला भी नहीं करना है, एकदम सेम साइज है, मोटे मोटे आकार में। इसी तरह से ये जो सारे आलू है ना, चारों को इस तरीके से काट के रख लेंगे। अब हम इसे भी काट लेंगे। देखिए मैंने ये सारे को एक साइज सेम आकार में काट लिया है। आप ये ध्यान रखिएगा कि थोड़े बड़े बड़े ही साइज के आलू लीजिएगा, ठीक है। और मैं ये काट ली हूँ। अब हम पैन गरम करेंगे, कढ़ाई गरम करेंगे। देखिए उसके बाद इसमें तेल डालेंगे। इसमें आज थोड़ा ज़्यादा तेल डालेंगे। देखिए कढ़ाई गरम हो चुकी है, अब इसमें ये तेल डाल देंगे। अब इसे गरम होने देंगे तेल को। देखिए तेल गरम हो चुका है, तो इसमें क्या करेंगे, पहले एक जीरा डाल के देखेंगे। गरम हो चुका है हमारा ये तेल, तो अब ये जितना जीरा है सारा डाल देंगे। पक गया है, अब हम ये आलू इसमें डाल देंगे। लो आंच करके उसके बाद आलू डालेंगे। अब ये हाई फ्लेम कर देंगे। अब हम इसे 2 मिनट के लिए ढक देंगे। अब ढक्कन हटाएंगे। अब ये देखिए, अब हम इसमें ये लहसुन का पेस्ट डाल देंगे पहले। अब हम इसे चलाएंगे। अब इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे। मिर्ची पाउडर डालेंगे। अब हम इसे ढक देंगे। अब 1 मिनट बाद फिर हम ढक्कन हटाएंगे। अब इसका अब हम इसमें नमक डालेंगे। ये ध्यान रखिएगा, अभी तक हम हाई फ्लेम पे ही इसे बना रहे हैं ताकि ये आलू टूटे ना। अपने स्वाद अनुसार ही नमक डालिए। अब हम इसे लो आंच पे कर देंगे और हम 2 से 3 मिनट के लिए ढक देंगे।
अब देखिए हमने 1 से 2 मिनट ढक्कन हटाए। अब ये हमारा पक चुका है। तो ये बहुत जल्दी बन जाता है। तो अब आप हम इसे खुले ये बिना ढके इसे पकाएंगे और थोड़ा मीडियम आंच कर देंगे। देखिए हमारा क्रिस्पी हो चुका है। अगर आपको इसे ज़्यादा क्रिस्पी चाहिए तो आप इसे और थोड़ी देर तक पकाएं, बस खुले रहने दें इसे ढकना नहीं है अब। और बस ऐसे ही तो ये क्रिस्पी होते जाएगा अपने आप। अब हम इसे थोड़ा तेज आंच कर देंगे और हम अब इसे पकने देंगे ताकि और ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएगा। अब देखिए ये हमारा अब हो गया है। तो अब हम इसे बंद कर देंगे। बंद करने के बाद अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। देखिए अब हो चुका है। अब हम इसे बाउल में निकाल लेंगे। बाउल में एक ये टिश्यू पेपर जरूर डालें ताकि ये जो ज़्यादा तेल है ना इसमें, तो ये सोख लेगा इसमें डालने पे। इस तरीके से हम इसमें डाल लेंगे। देखिए मैंने बॉल में सारा निकाल लियो और ये देखिए तेल सारा इसमें रह गया है। तो अगर आपको ज़्यादा तेल और भी लग रहा है तो आप एक टिश्यू पेपर लेके ऊपर से भी ऐसे ऐसे कर दें ताकि जितना भी तेल हो वो निकल जाए। अब देखिए हमारा तेल निकल चुका है और ये बनाने में बहुत ही इजी है और खाने में बड़ा ही टेस्टी है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर हमारा ये रेसिपी तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। पहले लाइक और सब्सक्राइब कर दें, वरना आप वीडियो देखने के चक्कर में हमारा भूल जाते हैं। तो आप ज़रूर से ज़रूर करें सब्सक्राइब।